السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب من قتل في سبيل الله. جو اللہ کی راہ میں شہید کر دیا گیا، کفرت خطایاہ، اس کی ساری خطائیں معاف کر دی جاتی ہیں، الا الدین، سوائے قرض کے. یہ قرض مالی قرض جس طرح ہوتا ہے وہ بھی ہو سکتا ہے، اور جو حقوق مالیہ اور حقوق جو نفسیہ ہوتے ہیں وہ بھی ہو سکتے ہیں اس طرح، یعنی حقوق العباد اس کے معاف نہیں ہوتے. ٹھیک ہے، آپ نے کہا ہے کہ صرف اور صرف قرض کسی نے ادھار لیا ہے کسی سے وہ معاف نہیں ہوتا، باقی سارے غلطیاں چاہے وہ حقوق العباد کی ہوں یا حقوق اللہ کی ہوں وہ معاف ہو جاتی ہیں. بعض کہتے ہیں کہ نہیں، حقوق العباد سارے کے سارے ہی معاف نہیں ہوتے، کہ وہ خالص بندے کا حق ہے. ہاں، یہ اس شخص کے بارے میں ہے جو حقوق العباد کا بالکل بھی لحاظ نہیں کرتا. البتہ جو حقوق العباد کا لحاظ کرتا ہے، کوشش کرتا ہے ان کو ادا کرنے کی، لیکن پھر بھی اگر کوئی نہ کوئی کمی رہ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو پورا کر دے گا اپنی جناب سے. یعنی جس کی حق تلفی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن راضی کر دے گا اپنے بندے کو، جو حق تلفی اس سے ہو گئی ہے لیکن وہ کرنا نہیں چاہتا تھا، یا عام طور پہ وہ حقوق العباد کے اندر حق تلفیاں نہیں کرتا لیکن کبھی کبھار اس سے ہو جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے اخلاص کو دیکھتے ہوئے، اس کے سابقہ ریکارڈ کو دیکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ اس کو کچھ نہیں ہونے دے گا بلکہ اپنے دوسرے بندے کو راضی کر دے گا. اور وہاں تو آپ کو پتہ ہے کہ انسان کو لالچ ہوتا ہے نیکیوں کا، تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے فضل کرم سے کچھ درجہ دے دے گا جس کا حق تلفی ہوئی ہے، تو اس کو انتقام کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. پر کیا قرض ایسا ایک بوجھ ہے کہ جس کی وجہ سے شہید کی بھی بخشش یعنی شہید کی بھی خطا معاف نہیں ہوتی، قرض نہ ادا اگر کوئی پیچھے ادا کر دیتا ہے تو پھر تو اس کے ذمے ختم ہو گیا نا. اگر یہ پیچھے کو قرض کو اپنے ذمے لے لیتا ہے، ایک بندہ شہید ہوا ہے اس کا قرض کوئی پیچھے بندہ اٹھا لیتا ہے کہ میرے ذمے ہے، اب وہ اس کے ذمے ہو گیا ہے، اب وہ جو شہید ہے وہ اس سے بری ہو جائے گا. ٹھیک ہے، کوئی سوال ہے تو وہ کر سکتے. جی پڑھیں جی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس عن سعيد بن أبي سعيد قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس عن سعيد بن أبي سعيد عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبي قتادة أنه سمعه يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قام فيهم، يعني أبو قتادة کہتے ہیں کہ بے شک انہوں نے أبي قتادة سے سنا ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ بے شک وہ ان میں تھے. فذكر لهم انه بس قام فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، ان میں کھڑے ہوئے، مطلب آپ اس میں خطبہ دینے کے لیے یا وعظ و نصیحت کرنے کے لیے کھڑے ہوئے. فذكر فذكر لهم فذكر لهم أن الجهاد في سبيل الله، بس انہوں نے ذکر کیا کہ بے شک جہاد اللہ تعالیٰ کی راہ میں، والإيمان بالله اور اللہ تعالیٰ پر ایمان، افضل الاعمال، یہ افضل اعمال ہے. فقام رجل، پس ایک آدمی کھڑا ہوا، فقال، پس اس نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ارأيت ان قتلت في سبيل الله، یعنی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر میں اللہ کے راستے میں قتل کیا جاؤں، تکفر عنی خطایا، یا تو میری خطائیں معاف کر دی جائیں گی. تكفر تو کفار، نعم، تكفر عني خطاياي،
तो मेरी खताई माफ कर दी जाएंगी। तकफरू, मैंने फकाल लहु लफजा तकफरू। तुकफर सही। فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے فرمایا, نعم جی ہاں, ان قتلت فی سبیل اللہ, اگر تم اللہ کی راستے میں قتل کیے گئے, وانت صابر محتسب, اور تم صبر کرنے والے ہو اور مخلص ہو, محتسبن اجر کی امید رکھنے والے استوال اجر کی کی نیک الفاظ امید کے ساتھ رکھنے والے ہو, مقبل غير مدبر, مدبر مقبل غير مدبر مقبل غير مدبر يعني ادھر مقابلہ کرنے والے ہو سامنا مقبل. سامنا کرنے والے یعنی پیٹ پھیر کے بھاگنے والے نہ ہوئے، غیر مدبرن پیٹ دکھانے والے نہ ہوئے بلکہ مقبلن سامنا کرنے والے ہو دشمن کا، یعنی صبر کے ساتھ اور اجر کی امید رکھتے ہوئے دشمن کا سامنا کرنے والے ہو بھاگو نہ، تو اللہ تعالیٰ تمہارے سارے گناہ معاف کر دے گا جی. ثم قال رسول الله صلى اور الله جب عليه نبی صلی اللہ علیہ وآله وسلم نے وسلم یہ جواب دیا نا، تو جبریل آ گئے اور آ کے انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ استثناء کر دیں، قرض کی استثناء کر دیں، قرض معاف نہیں ہوگا، وہ اس کی ادائیگی ضروری ہے. قرض سے مراد یا تو مالی قرض، مالی حق تلفی، حق تلفی نہیں یعنی مالی جو ایک ذمہ ہوتا ہے وہ، یا پھر سارے ہی حقوق العباد. ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیف قلت، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں فرمایا، یعنی چاہے مجلس کے بعد فرمایا یا تھوڑی دیر بعد فرمایا یا فوراً فرما دیا، فرمایا کیف قلت کہ تو نے کیا پوچھا تھا، یعنی دوبارہ اسے دہرانے کے لیے کہا کہ دوبارہ سوال پوچھو میں تمہارا پھر جواب دیتا ہوں دوبارہ، کہ تجدید ہو گئی تھی نا اس حکم کے اندر. اب یہ چیز دلیل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر فرمان یہ وحی ہوتا ہے. اگر کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجتہادی خطا ہو بھی جائے، کہ نا اجتہاد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کوئی بات ایسی ہو بھی جائے کہ جو اللہ رب العزت کی شریعت کے خلاف ہو یا اللہ رب العزت کی مرضی کے خلاف ہو، تو اللہ تعالیٰ فوراً تنبیہ کر دیتا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرف پھر جھک جاتے ہیں فوراً. ٹھیک ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جواب دیا تھا سابقہ جو آپ کے پاس نصوص تھی اس بنیاد پہ دیا تھا، وہ اس کی استثناء پھر اس کے اندر جو ہے وہ تجدید نیا حکم آیا، وہ اللہ تعالیٰ نے یہ استثناء کر دی ہے کہ اس جو دین ہے قرض ہے اس کی معافی نہیں ہے. کیف قلت، آپ نے پوچھا کیسے کہا تھا، تو نے کیا سوال پوچھا تھا جی. قال قال أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ يعني أتكفر، أتكفر أتكفر يعني أتكفر عن خطاياي؟ يعني آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر میں اللہ کی راہ میں قتل کیا جاؤں تو کیا میرے خطائیں معاف کر دی جائیں گی؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, پس اللہ کے رسول صلى الله عليه وآله وسلم نے فرمایا, نعم جی ہاں, وانت صابر محتسب, اس حال میں کہ تم صبر کرنے والے ہو اور محتسب اجر کی امید رکھنے والے ہو. اجر کی امید رکھنے والے ہو, مقبل او غیر مدبر یعنی مقابلہ کرنے والے ہو, پیٹ پھیرنے والے نہ ہو, الا الدین سوائے قرض کے, ان فإن جبریل علیہ السلام قال لی ذلك, بے شک جبریل علیہ السلام نے یہ مجھے کہا ہے. یہ مجھے کہا ہے اللہ کی بھئی لے کر آئے. قال حدثنا ابو بکر بن ابي شيبه ومحمد بن المثنى قال حدثنا يزيد بن هارون قال اخبرنا يحيى يعني بن سعيد عن سعيد بن ابي سعيد المقبوري عن عبد الله بن ابي قتاده عن ابيه قال جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. فقال ارايت ان قتلت في سبيل الله، اگر مجھے اللہ کی راہ میں شہید کر دیا جائے، بمعنى حديث الليث لیث بن سعد والی حدیث کی طرح بیان کر دی. قال وحدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن محمد بن قيس قال وحدثنا محمد بن عجلان عن محمد بن قيس عن عبد الله بن ابي قتاده عن ابيه يعني نبي صلى الله عليه وسلم يزيد احدهما على صاحبهما، ان میں سے ایک اپنے ساتھی پر، یعنی یہ حدیث بیان کر رہے ہیں نا محمد بن قیس اور آگے عمر بن دینار اور محمد بن اجران، یہ دونوں حدیث بیان کرتے ہیں نا، یہ دیکھیں نا سند جمع ہو رہی ہے محمد بن قیس پر. محمد بن قیس کے شاگرد کون ہے؟ عمر بن دینار.
और इधर मोहम्मद हाफिज बिन कैस के शागिर्द कौन है? मोहम्मद बिन अजर। ये दोनों हदीस बयान करते हैं, कहते हैं इमाम मुस्लिम फरमाते हैं कि यजीद अहदहुमा अला साहिब ही, एक ने अपने साथी पर हदीस के अंदर इजाफी अल्फाज बयान किए हैं। वो क्या है कि अन्ना रजुलन अतन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहु अलल मिंबरी, यानी इन दोनों में से अमर बिन दिनार और मोहम्मद बिन अजलान में से दोनों ने एक ने दूसरे पर अल्फाज की ज्यादती बयान की है। एक अल्फाज किसी ने बयान किया तो दूसरा किसी ने नहीं बयान किए। अन्ना रजुलन अतन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहु अलल मिंबरी, एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, आप मिंबर पर तशरीफ फरमा थे। फकाला आपने उसने शख्स ने कहा, आरई था इन जुरिब जुरिब तो बिसई फी, आपका क्या ख्याल है कि अगर मुझे इन जरब तो बिसई फी, अगर मैं अपनी तलवार मारूं, ठीक है, अगर मैं अपनी तलवार चलाऊं, सॉरी इन तलवार इन जरब तो बिसई फी, अगर मैं अपनी तलवार चलाऊं, और आगे फिर बिमाना हदीसी मकबूरी, फिर मकबूरी की हदीस के माना में हदीस बयान कर दी, यानी हम पीछे गुजरे हैं ना जो है, उसी तरह माना, यानी मैं तलवार चलाऊं और तलवार चलाते चलाते अगर मुझे शहीद कर दिया जाए तो मैं कहाँ हूँगा, मेरा क्या गुनाह माफ़ हो जाएंगे नहीं माफ़ होंगे, मेरी जन्नत मिल जाएगी नहीं मिल जाएगी, तो ये सवाल किया। अराइता आपका क्या ख्याल है कि इन ज़रब तो बिसैफी, अगर मैं अपनी तलवार के साथ मारूँ यानी जिहाद करूँ, समझ आ गई जी इसकी, पढ़िएगा जी आगे। قال حدثنا زكريا بن يحيى بن صالح المصري قال حدثنا المفضل يعني المصري بن المصري المصري قال حدثنا المفضل يعني ابن فضالة عن عياشي وهو ابن القتباني وهو ابن عن عباس الكتباني عن كتباني عن عبد الله بن يزيد أبي عبد الرحمن الحبلي عن الدبلي عبد الله بن عن عبد الله عبد بن الرحمن عمرو بن الدبلي. العاص الحبلي عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال بشكل لك رسول صلى الله عليه وآله وسلم فرمايا يغفر لشهيد كل ذنب إلا الدين، يعني शहीद के तमाम गुनाह माफ कर दिए जाते हैं सिवाय कर्ज के। قال وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا سعيد بن ابي ايوب قال حدثني اياش بن عباس القطباني عن ابي عبد الرحمن الهبولي عن عبد الله بن عمرو بن القيس ان النبي صلى الله عليه وسلم قال القتل في سبيل الله، الله کی راہ میں شہید ہونا، القتل یہ مصدر بمعنى مفعول ہے یعنی المقتول، القتل في سبيل الله اللہ کی راہ میں شہید ہونا، يُكَفِّرُ كُلَّ شَيْءٍ، भाई हर गुनाह को माफ कर देता है, हर गुनाह को मिटा देता है, इल्ला दैना सिवाय कर्ज। जी किसी का पिछले बाब के अंदर कुछ सवाल है तो वो कर सकते हैं। बाबू बयानी अन्ना अरवाह शुहदाई फिल जन्नति, इस बात का बयान के शुहदा की रूहें जन्नत में होती हैं। وَأَنَّهُمْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ، और इस बात का बयान कि वो शहीद अल्लाह के यहाँ जिंदा होते हैं और रिजक दिए जाते हैं। यूरज़कून, जिस तरह के कुरान पाक के अंदर आया है, तो याद रखें कि जिंदा सारे होते हैं, हयात बरज़किया सबको हासिल होती है, सिर्फ शुहदा को नहीं होती। कहते हैं ना शुहदा को, शुहदा तो फौत ही नहीं होते, शुहदा फौत होते हैं, सिर्फ उनको जिंदा उनको मुर्दा ना कहने की ममानत आई है, अभी मुर्दा उनको ना कहें, ये असल में उस कंसेप्ट को दूर करने के लिए कहा गया था कि मुनाफिकीन कहते थे कि इनको हम रोकते थे कि गजवात के अंदर ना जाओ, ये मुसलमानों के साथ ना जाओ, हम अपने साथियों को अपने दोस्तों को रोकते थे, यानी जो मुनाफिकीन है वो अपने जो खालिस उल ईमान साथियों को रोकते थे, अभी ना जाओ तुम क्यों लड़ते हो, अपनी जिंदगी को दाव पे क्यों लगाते हो। कहते हैं इन्होंने हमारी बात नहीं मानी और फिर ये मर गए, और अब ये मर के मिट्टी हो चुके हैं, और अपनी ज़िंदगी इन्होंने हस्ती बस्ती जो है ना ख़त्म कर ली है, और हम देखो कहते हैं बड़ी मज़े से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हमारे रिश्तेदार हमारे अज़ीज़ो अक़रबा हमारे साथ हैं,
जबकि वो अपने आयजा वकरबा को छोड़कर यानी इस जहाने फानी से कूच कर चुके हैं। अब उनको वो मर के मिट्टी हो गए, यानी अपने आप को उन्होंने कहते खुद ऐसे कत्ल करवा लिया। तो अल्लाह ताला ने उस जो है ना कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए कहा कि उनको तुम मुर्दा ना कहो, तुम तो जानते नहीं है कि ये कितने मजे के अंदर हैं, ये अल्लाह के यहाँ रिजक दी जाते हैं, रिजक तुम सिर्फ तुम नहीं खा रहे, इनको जो रिजक मिल रहा है तुम उसका शऊर भी नहीं रखते। ठीक है, इनको जो जिंदगी मिलती है अल्लाह के यहाँ, अल्लाह के यहाँ जो जिंदा है ये तुम जानते ही नहीं, ये मर के मिट्टी नहीं हो गए बल्कि ये तो हयात जावदानी पा गए हैं। तो ये उस सेंस के अंदर कहा गया है, वरना शहीद को फौत होना या कह सकते हैं। पेशमार साहबा ने अपने जो बात पाए यानी शहीद हुए वालदैन के बारे में ये कहा कि वो फौत हो गए, यानी वो फौत हो गए, उनकी जिंदगी से पहले की बात है, उनके फौत होने से पहले की बात है, उनके शहीद होने से पहले की बात है। ठीक है, ये इस तरह का लफ्ज़ बोला जा सकता है। तो अगली बात के शहदा की जो रूह है ये जन्नत, अब ये एक इनको फजीलत हासिल है जो किसी और को हासिल नहीं है। अल्लाह ताला ने, याद रखें ये बात बड़ी अहम है, कि जो रूहें होती हैं ना ये हर इंसान के रूह के साथ मुख्तलिफ मामला होता है। असल तो जन्नत के अंदर वो क्यामत के दिन ही जाएंगे ना, बदन और रूह इकट्ठे जो जन्नत में जाएंगे वो क्यामत के दिन ही जाएंगे। अलबत्ता बरजक की जिंदगी के अंदर वो लुत्फानंदोज होते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर जो अम्बिया है उनकी रूहें होती हैं वो आला इल्लीयीन के अंदर होती हैं। इस तरह जो जिस तरह का दर्जा रखता है उसकी रूह उतने मुकाम पर होती है, उस मुकाम पर होती है। जो शुहदा हैं उनकी रूहें अल्लाह ताला ने उनको जो सब्ज रंग के परिंदे हैं उनके पोटों के अंदर अल्लाह ने उनको रखा होता है, ये उनकी मुस्तकर है। यानी ऐसा नहीं है कि सब्ज रंग के परिंदों के अंदर रूहें दाखिल कर दी जाती हैं और वो सब्ज रंग के परिंदों की जो अपनी रूहें हैं वो और होती हैं जिससे वो जिंदा हैं। ये बड़ी अहम बात है, याद रखें। ये बहुत से जो तनास्के अरवा का अकीदा रखने वाले लोग हैं ना, तनास्के अरवा किसे कहते हैं, ये कहते हैं ना कि ये दूसरा और तीसरा जन्म होता है, तनास्के अरवा इसको कहते हैं। एक रूह जब एक बदन से निकल जाती है ना वो फिर दूसरे बदन में डाल दी जाती है, ऐसा नहीं है। वो एक दलील के तौर पर ये भी पेश करते हैं, ये शहीदों की रूहों को जो सफेद रंग के परिंदों के पेटों में डाल दिया जाता है तो कहते भी गोया तनास्के अरवा हो गया, ऐसा नहीं है। जो परिंदे जिंदा हैं वो अपनी अपनी रूह के साथ जिंदा हैं, सिर्फ और सिर्फ परिंदों के उन परिंदों के पोटों के अंदर इन रूहों को ठहराया जाता है और वो रूहें ठहरती हैं और परिंदे वो जाते हैं जन्नत के अंदर, खाते पीते हैं और जाके मजे लेते हैं। यानी वो परिंदे नहीं, यानी वो रूहें जाके खाती पीती हैं और मजे लेती हैं, फिर दोबारा आके वो किंदील जो लटकाई होती हैं उधर आके वो रह जाते हैं, रैश इख्तियार करते हैं। तो ये शहीदों की जो जिंदगी ऐसी है ना, ये जन्नत के अंदर सैर कर लेते हैं कि क्या इनके लिए तैयार अल्लाह ने कर रखा है, उस पर नजर कर लेते हैं, वहां पे देख आते हैं। क्या ऐसा किसी और के हक में नहीं होता, बल्कि इस पर बड़ी तफसील लिखी है शेखुल इस्लाम इब्ने कय्यिम रहमहुल्लाह ने अपनी किताब रूह के अंदर, और रूह उनकी किताब है, बड़ी उन्होंने तफसील इस पे लिखी है, मैं कुछ अर्ज भी करूंगा। जी पढ़ी है जी। हदसना यहीय इब्न यहा व अबू बकर इब्न अबी शैबा किलाहुमा अन अबी मुआविया हा व हदसना इसहाक इब्न इब्राहिम قال اخبرنا جرير وعيسى ابن يونس جميعا عن الاعمش हा व हदसना मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह इब्न नुमैर व लफ्ज लहू قال हदसना اسبات وابو معاوية قال حدثنا الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق قال سألنا عبد الله عن هذه الآية، हमने عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه سے اس آیت کے بارے میں پوچھا کہ ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا، کہ آپ ہرگز اللہ کی راہ میں شہید ہونے والوں کو مردہ گمان نہ کریں کہ وہ مر گئے بس ختم ہو گئے مٹی بن گئے، بل احیاء عند ربهم يرزقون، بلکہ وہ تو اللہ کے رب اللہ کے ہاں زندہ ہیں اور رزق دیے جاتے ہیں۔ قالا تو عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ اما
إنا قد سألنا عن ذلك أما إنا بشك ہم نے اس بارے میں سوال کیا تھا، اما انا قد سالنا بے شک ہم نے اس بارے میں سوال کیا تھا، انزالی کے اس بارے میں، تو فقالا تو فرمایا، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ارواحهم فی جوف طیر خضر، ان کی روحیں شہیدوں کی روحیں، فی جوف طیر، وہ پیٹوں کے اندر ہوتی ہیں، طیرن خضرن سبز پرندوں کے پیٹوں کے. اب یہ پرندے کون سے ہیں، اس کا علم اللہ عالم کون ہے، کون سے پرندے ہیں، سبز رنگ کے پرندے ہوتے ہیں، ان کے پیٹوں میں ہیں، اور دوسرے جگہ پہ آیا ہے کہ ان کے پوٹوں کے اندر ہوتی ہیں، تو مراد پیٹ کے اندر جو پوٹا ہوتا ہے جس کے اندر دانا دمکا وہ اپنا جمع کرتا ہے، وہاں ہوتی ہیں. لہا قنادیل معلقۃ بالعرش، اور ان کے لیے قنادیل ہوتے ہیں، قندیلیں، ٹھیک ہے، وہ لٹکائی گئی ہیں عرش کے ساتھ، بالعرش، عرش کے ساتھ قندیلیں لٹکی ہیں. تسرہ من الجنتی، وہ جنت سے کھاتے پیتے ہیں. حیث شاہ، جہاں پہ وہ چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، جہاں سے چاہتے ہیں جنت سے، پھر خوب کھاتے پیتے ہیں وہ روحیں. تم متا بھی الا تلک القنادیل، پھر وہ پرندے اور وہ روحیں جو ہیں وہ اس قندیلوں کے ساتھ قندیلوں کی طرف آ کر آرام لیتی ہیں، متا بھی وہاں آ کے جگہ پکڑتی ہیں. فَطَلَعَ إِلَيْهِمْ رَبُّهُمْ اطلاعًا، تو فَطَلَعَ إِلَيْهِمْ رَبُّهُمْ، تو جھانکا ان کی طرف رب نے، اطلاعًا جھانکنا، اللہ نے ان کی طرف جھانکا. اب یہ اللہ کا جھانکنا کما یلیق بجلالہ، ٹھیک ہے، بس اس پر اتنا ہی کہیں گے، اس کی کیفیت ہم نہیں جانتے. فَطَلَعَ إِلَيْهِمْ، ان روحوں کی طرف یا ان شہیدوں کی طرف جھانکا ان کے رب نے، اطلاعًا جھانکنا. فقال، اور کہا، حل تشتہون شیئن، کیا تم کچھ اور بھی چاہتے ہو، مزید کچھ چاہتے ہو، خواہش رکھتے ہو، یعنی جنت کے نعمتوں کی، یعنی میں نے سب کچھ تمہیں دے دیا ہے، کوئی جنت کے اندر جنت کی نعمتوں میں سے کچھ خواہش رکھتے ہو آخرت کی نعمتوں کی. قال، انہوں نے کہا، ایو شیئن نشتہی، ہم کون سی چیز جا سکتے ہیں، مزید ہمیں سب کچھ مل گیا ہے، ہم ایو شیئن نشتہی، ہم کس چیز کی تمنا کر سکتے ہیں. ونحن نسرہ من الجنت حیث شئنا، جبکہ ہم جہاں پہ جنت میں چاہتے ہیں ہم اڑتے پھرتے ہیں، کھا پی لیتے ہیں، شینا ہائی سوچینا، جہاں پہ ہم پہ چاہتے ہیں. فعل ذالک بہم ثلاث مرات، تو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ایسا 3 مرتبہ کرے گا، یہ 3 مرتبہ ان سے ایسا ہی پوچھے گا، ان کی طرف جھانکے گا اور پوچھے گا ان سے کہ کوئی اور چیز کی تمنا ہو تو بتاؤ. فلما راؤ، جب وہ دیکھیں گے کہ انہم لن یتراکو من ان یسالو، کہ ان کو چھوڑا نہیں جا رہا، من ان یسالو سوال کرنے سے بھی، ان کو لازمی، ان پر لازم ہے کہ وہ سوال کریں گے ہی کریں گے. پہلے تو وہ کہیں گے کہ ہمیں کچھ نہیں چاہیے، اللہ تعالیٰ پھر تیسری بار 3 بار پوچھے گا، تو وہ کہیں گے کہ اب مجھے ہمیں سوال کرنا ہی پڑے گا، ہمیں اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم سے ہمیں سوال ہم سوال کریں، اللہ سے مانگیں. قالو، وہ کہیں گے، یا رب، اے ہمارے رب، نرید ان ترد ارواحنا فی اجسادینا، ہمارا ارادہ اب یہ ہے کہ تو ہماری روحوں کو ہمارے جسموں میں لوٹا دے. حتیٰ نقتل فی سبیلک مرۃ اخرى، حتیٰ کہ ہم تیری راہ میں دوسری مرتبہ بھی قتال کریں اور شہید ہو جائیں. حتیٰ نقتل، ٹھیک، حتیٰ نقتل، حتیٰ کہ ہمیں شہید کر دیا جائے، فی سبیلک، تیرے راستے میں، مرۃ اخرى، دوسری مرتبہ بھی. فلما رآ، جب فَلَمَّا رَآ أَن لَيْسَ لَهُمْ حَاجَةٌ تَرَكُوا، تو جب اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ انہیں کوئی حاجت ہی نہیں ہے، یعنی آخرت کی حاجت نہیں ہے، یہ تو دنیا کی انہوں نے حاجت کی ہے، دنیا کی خواہش کی ہے، تو اللہ تعالیٰ یہ تو پوری نہیں کرے گا نا، اللہ تعالیٰ کے یہ نظام کے مطابق نہیں ہے، کیونکہ یہ جو انہوں نے خواہش کی تھی یہ دنیا کی خواہش کی تھی، یہ آخرت کی نہیں تھی، تو اللہ تعالیٰ نے تو آخرت کی خواہش کی اور تمنا کی تھی، اور یہ انہوں نے خود کو مکلف ٹھہرانے کے لیے ایک خواہش کی، تو اللہ تعالیٰ نے تو دار التکلیف ختم کر دیا ان کا،
अब तो दारुल जजा है। अल्लाह ताला कहता था कि जजा की कोई तमन्ना करो तुम, तो जजा की उन्होंने कोई तमन्ना नहीं की, उन्होंने तकलीफ की तमन्ना की, तो अल्लाह ताला ने तकलीफ की, अल्लाह ताला ने उनको तमन्ना पूरी नहीं की। और फरम्मा रहा, जब अल्लाह ने ये देख लिया कि अल्लैस लहुम हाजत, उनके इनको कोई ज़रूरत नहीं है यानी आखरत की जजा की, तो तूरी को तो उनको छोड़ दिया गया, यानी उनको फिर उनसे दोबारा नहीं पूछा गया फिर। तो ये शहीदों का दर्जा है, शुहदा का यही दर्जा है, तो उनकी रूहें सब्ज रंग के परिंदों के अंदर पेटों में। इब्ने कय्यिम रहमहुल्लाह ने 17 अकवाल जिक्र किए हैं रूह के मुतल्लिक, कि रूहें मरने के बाद किसकी रूहें कहाँ कहाँ होती हैं, शहीदों की रूहें कहाँ होती हैं, इसके बारे में उन्होंने 17 अकवाल जिक्र किए हैं। ठीक है, फिर आखिर में जो उन्होंने खुलासा निकाला है ना, जो राजे और तरजीह दी है, यही दी है कि रूहों के मुतल्लिक जो है वो हर एक के मामलात मुख्तलिफ हैं, हर एक के मामलात रूहों के मुतल्लिक मुख्तलिफ हैं। अंबिया की रूहें कहीं और होती हैं, शुहदा की और होती हैं, सुलहा की और होती हैं, जो जितना ज्यादा बेहतर हालत के अंदर दुनिया में था उसकी जजा के एतबार से उसको रूह उसी तरह की उसके साथ ताल्लुक तैयार किया जाता है। अलबत्ता जो शहीदों के बारे में खास आया है, ये सिर्फ और सिर्फ इनके पेटों के अंदर होती है। एक रवायत के अंदर आया है, नफ्सुल मोमिनी फी जौफी तैरिन खुदरिन, तो यानी उससे बाद लोगों ने ये इस्तदलाल लिया है कि सारे के सारे मोमिनों की रूहें ही परिंदों के पेटों में होती हैं, सारी जितने भी हैं, चाहे शहीद हैं या गैर शहीद हैं। तो ये इस्तदलाल दुरुस्त नहीं है, कि वहां भी नफ्सुल मोमिन से मुराद भी वहाँ नफ्सुल मोमिनिल मुजाहिदी, यानी मुजाहिद जो मोमिन है या जो शहीद मोमिन है उसकी रूह होती है, क्योंकि यहाँ वजाहत आ चुकी है। सही है जी, किताबो रूह काबिले मुताला है, उसके तकरीबन कोई 143 से 147 तक, मेरा ख्याल ये जो है ना 145 तक, 143 से 145 तक जो है ये अकवाल लिखे हैं, 17 अकवाल तकरीबन, जो अगर पढ़ना चाहते तो पढ़ सकते। किसी का कुछ सवाल? अच्छा, मतलब जो आपने कहा कि सहाबा कराम ने कहा शहीद के फौत होने से पहले उनके लिए फौत होने का लफ्ज इस्तेमाल किया या शहीद होने का, इस चीज की समझ नहीं आई। मेरे कहने का मकसद ये था कि बाज लोग कहते हैं कि शहीद को शहीद फौत ही नहीं होता, वो तो जिंदा है, और फिर उसकी उसके ये जो जितने हैं ना, ये गुमराह तरह के लोग जो गैरुल्ला को पुकारते हैं, वो क्या कहते हैं कि यानी देखे कैसा क्यास कैसा करते हैं, वो कहते हैं कि देखो जी, अल्लाह ताला ने शहीद को जिंदा कहा है, तो शहीद का दर्जा नबी से नीचे होता है, जब शहीद जिंदा है तो फिर नबी तो हमारे बिलौला जिंदा है। ठीक है, मैं इसका रद्द कर रहा हूँ कि शहीद भी फौत हो चुका होता है, यानी वो आखिरी जिंदगी के साथ जिंदा होता है जिस तरह दूसरे जिंदा होते हैं, बस फर्क ये है कि उनकी जिंदगी यानी कह ले काबिल फख्र होती है, यानी हयात बरसगिया जो होती है, आखिरत की जिंदगी होती है, जो मौत और पास बादल मौत से के दरम्यान का अरसा होता है उसको हयात बरसगिया कहते हैं। ये सब के लिए है, मोमिन के लिए, काफिर के लिए, शहीद के लिए, गैर शहीद के लिए, फासिक के लिए, फाजर के लिए, काफिर के लिए, मुशरिक के लिए, हर एक के लिए होती है। अब आगे कुरान पाक ने इनको जिंदा क्यों कहा है? जिंदा हालांकि सारे ही हैं, तो फिर अगर सारे ही जिंदा हैं तो फिर इनको जिंदा क्यों कहा है? उस सेंस के अंदर मैंने कहा कि जो मुनाफिकीन कहते थे कि ये तो मर के मिट्टी हो गए, इनको तो हमने रोका था कि तुम ना जाओ अपने बाल बच्चों को छोड़कर, अपने बीवियों को छोड़कर, अपने मालो मता को छोड़, अब ये चले गए हैं, इनका मालो मता जो है ना पीछे बांट रहा है और ये मर के मिट्टी हो गए हैं, इनकी ये अपने जो है वो नाजो नेमतें जो थी इससे महरूम हो चुके हैं। अल्लाह ताला ने उनका जवाब दिया है कि तुम इनको ये मत समझो कि वो मर गए हैं, वो तो जिंदा हैं, उनको भी जिंदगी हासिल है जिस तरह दूसरों को हासिल होती है,
उन्हें भी जिंदगी हासिल हासिल है और वो अल्लाह के यहाँ रिजक खा रहे हैं। तुम ये ना कहो कि हम रिजक खा रहे हैं और हम बच गए हैं मौत से और हम शहीद कत्ल नहीं हो सके और मैं हम जंग में गए ही नहीं इसलिए, और ये जो कत्ल हो गए हैं ये बिल्कुल खत्म हो गई इनकी जिंदगी, नहीं इनकी असल जिंदगी तो अब शुरू हुई है इस सेंस के अंदर। बाकी होते वो भी मुर्दा ही होता है, यानी जो शहीद होता है होता वो भी मुर्दा ही है, बस सिर्फ और सिर्फ ये है कि यानी दुनिया के एतबार से वो मुर्दा होता है और आखिरत के एतबार से वो जिंदा होता है जिस तरह दूसरे जिंदा होते हैं। अब जो काफिर होते हैं, काफिरों की रूहें भी जिंदा होती हैं, काफिर को भी अजाब हो रहा होता है और उनको सुबह शाम अजाब पेश किया जाता है काफिरों को। ठीक है, हमारे एक ये मुझे बस वैसे ही जुमला मुतरजा के तौर पर याद आया, वो मंजर मुझे कभी भी भूलता नहीं है। हमारे एक रिश्तेदार थे जो करीबी ही थे, हम उनकी जिंदगी से पूरी तरह वाकिफ नहीं है कि वो कैसे थे, लेकिन लगता ऐसे था कि वो सही नहीं थे। अल्लाह अकबर, मैंने ऐसे ही इत्काफ में बैठे थे तो मैंने मेरे ताया जी बहुत हुए, तो ताया जी बड़े अच्छे नेक आदमी थे, वाहिद वाहिद थे अल्हम्दुलिल्लाह, तो मैं उनके हक में दुआ करके सोया। इतिकाफ के दौरान मैंने ये कहा कि मुझे अल्लाह ताला की बख्शिश कर दे वगैरह वगैरह, तो मुझे ताया जी भी ख्वाब के अंदर आए और दूसरे भी एक जो हमारे रिश्तेदार थे वो भी ख्वाब के अंदर आए। ताया जी की हालत तो बहुत अच्छी है और उन्होंने कहा, मैंने उनसे पूछा बकायदा फिर या आपको अजाबे कब्र तो नहीं हुआ, यानी दोनों रिश्तेदारों से, यानी एक जो ताया जी और दूसरे जो रिश्तेदार, दोनों से पूछा मैंने कभी आपको अजाबे कब्र तो नहीं हुआ। तो ताया जी ने कहा कि मुझे थोड़ा सा जो है ना मुझे अजाब दिया गया है। मैंने कभी किस वजह से दिया गया है, कहते कि मैं गालियां निकालता। अब ये वाकयातन हमने जो है ना ऑब्जर्व किया कि जिंदगी के अंदर उन्हें जितनी उनसे गलतियां कुटाइयां कभी हो गई है ना, तो वो उसकी रो रो के माफी मांगकर, लेकिन एक इंसान के नेचर के अंदर होता है बाज लोगों की गाली दे देते दे कभी कभार, वो गाली को शायद गुनाह ना समझते हो, तो उस वजह से उन्होंने उसकी माफी नहीं मांगी या गाली की वजह से गाली को मामूली समझा। तो कहते मुझे थोड़ा सा जो है ना शुरू शुरू में थोड़ा सा अजाब दिया गया है पहली फुर्सत, उसके बाद मुझे जो है ना माफ कर दिया गया बिल्कुल। लेकिन जो हमारे दूसरे रिश्तेदार थे ना उनकी कब्र भी साथ ही थी, मैंने उनसे पूछा कि आपके साथ क्या हुआ, कहते मुझे सुबह और शाम जो है ना वो अजाब पेश किया जाता, मुझे फौरन यानी वो कुरान पाक की आयत जहन में आई कि आले फिरौन के ऊपर सुबह शाम अजाब पेश किया जाता। तो ये बड़ी ही यानी अजीबो गरीब सी कैफियत होती है कि यानी कहने का मकसद ये है कि रूहें सबकी जिंदा होती हैं और जिंदगी सबको हासिल होती है, बस फर्क ये है कि किसी को अजाब हो रहा होता है और किसी को नेमत मिल रही होती है। शहीद के अब सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह मजमईन ने अपने जो शुहादा रिश्तेदार थे उनको बहुत बहुत मैयत का लफ्ज उन पर बोला है, मैयत का लफ्ज उन पर बोला है। ठीक है, इन्ना का मैयतन व इन्ना हुम मैयतून। उसके अलावा भी माता का लफ्ज ये सहाबा इकराम ने बोला है। अब ये इसका मतलब ये है कि जो शहीद होता है वो भी फौत पा चुका होता है, यानी वो दुनिया की जिंदगी के साथ जिंदा नहीं होता, वो आखिरत की जिंदगी के साथ ही जिंदा होता है। उनको जो स्पेशल कहा गया है उसकी वजह मैंने अर्ज कर दी कि मुनाफिकीन के उस तसव्वुर का रद्द करने के लिए कि जो वो इनके बारे में रखते थे कि हम तो नेमतों के अंदर हैं, हम तो मजे ले रहे हैं, नेमतें उड़ा रहे हैं, और ये बेचारे वो हमारी बात ना मान के शहीद कर दिए गए गजवे बदर में, गजवे उहद के अंदर, गजवे दीगर गजवात के अंदर। उनका रद्द करते हुए अल्लाह ताला ने ये फरमाया वल्लाहु आलम बिस्सवाब। बाबू फजल जिहादी व रिबात। शेख मतलब अस्सलाम वालेकुम। शेख मतलब एक सवाल आपसे करना था, जनरल सवाल है। वो ये कि मैं काफी अरसे तक मगफरत की दुआएं अपने बहुत सारे रिश्तेदारों को जहन में लाके ना उनके तरफ से मगफरत की दुआएं मांगती रही हूँ। बीच में कुछ गैप आ गया था, महीना 1.5 महीने का, कि मैं नहीं हर एक के लिए मांग पाई सिवाय अपने वालिद के और अपनी नानी का। तो मुझे टाइम टू टाइम वो सब लोग ख्वाब में आने लग गए थे। तो इसका इसका क्या मतलब होता है? यानी कि वो इंतजार में होते हैं कि मैं मगफरत की दुआ उनको भेजूँ, इसका क्या मतलब है? मतलब
और जब जी मैं हो उनके लिए पढ़ने लग गई दोबारा तो वो मुझे नजर नहीं आया फिर फॉर्म में। जी हो सकता है, हो सकता है कि ये ध्यान में रखें कि रूहों का रूहों के साथ ताल्लुक हो सकता है, आप एक अमल कर रही हैं उसकी खबर दी जा सकती है अगली रूह को कि अभी आपका फलां रिश्तेदार ने आपके हक में दुआ की है या नहीं की। वो सही हदीस है ना सुन नसाई वगैरह की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कब्र के अंदर एक शख्स का दर्जा बुलंद किया जाता है, तो वो पूछता है फरिश्तों से भी मेरा दर्जा क्यों बुलंद किया गया है, मैंने तो कोई अमल भी नहीं किया अभी इस वक्त। उन्होंने कहा कि बिस्तिफारी वाला दी का लखका, आपके बच्चे ने आपके लिए इस्तिफार किया, आपकी औलाद में से किसी ने आपके लिए इस्तिफार किया है, तो इस वजह से आपके दर्जे को बुलंद कर दिया गया। तो ये एक मोमिन के लिए एक कह लें कि एक अलार्म भी होता है कि एक वो अमल कर रहा है खैर का काम कर रहा है, अगर वो खैर का काम छोड़ दे तो अल्लाह ताला किसी ना किसी बहाने उनको जो है ना याद दिलाता है कि ये तेरा अमल छूट गया है, अब इसको तुम जारी कर लो। और ऐसा भी हो सकता है कि जिनके हक में आप दुआ करते हैं और जिस वजह से आप किसी वजह से आप तर्क कर लें दुआ और वो ख्वाब के अंदर आए, तो उनको बता दिया जाता हो या उनको महसूस हो जाता हो और आपकी रूह के साथ उनकी मुलाकात होती है। जब कोई बंदा सोता है ना तो वो रूहों की मुलाकात होती है, क्या उनकी रूहों की दूसरी रूहों के साथ मुलाकात हो सकती है। ये जो हमें ख्वाब में आते हैं ना फौत शुदा लोग, ये हमारी रूह की उनके साथ कनेक्शन होता है, हमारी रूह उनके साथ मिलती है। ये ख्वाब को बिल्कुल बेहकीकत चीजें नहीं होती, हमारे जो फौत शुदगान हमें ख्वाब के अंदर आते हैं ये हमारी रूह की उस रूह के साथ मुलाकात होती है, वो उसके बारे में जानती है, इस वजह से हमें फिर कुछ याद रह जाता है कि हमारे रिलेटिव या जो हमारे प्यारे जो भी हमारे फौत हो चुके हैं वो हमें ख्वाब में मिले हैं, वो हमारी रूह को मिलते हैं। तो ऐसा हो सकता है जैसे आप फरमा रही हैं, तो उनके हक में दुआ को रहा करें इंशाल्लाह। बाबू फजल जिहादी व रिबाब, जिहाद की फजीलत और पहरा देने की, व रिबाब का मतलब पहरा देना, सरहद के ऊपर पहरा दें या जिहाद के अंदर ही जो काफिला है उस पर पहरा दें आराम करते हुए, जब वो रिबात पहरा देना सरहद पर पहरा देना और जिहाद की फजीलत। हदसना मंसूर बिन अबी मुजाहिम कहा हदसना यहया बिन हमजा था अन मुहम्मद इबन वलीद जुबैदी अन जोरी अन अता इबन यजीद अल लैसी अन अबी सईद अल खुदरी अन रजुलन अता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, फकाल और कहा अय्युन नासी अफजल, अल्लाह के रसूल कौन से लोगों में से कौन अफजल है, यानी अजर व सवाब के एतबार से अफजल कौन है, किसका अजर सबसे ज्यादा। फकाल आप फरमाया रजुलुन युजाहिदु फी सबीलिल्लाहि व बिमालिही व नफ्सिही, वो शख्स की जो अल्लाह की राह में जिहाद करता है अपने माल के साथ और अपनी जान के साथ, यानी अपना माल भी खर्च करके जिहाद में तैयारी करता है और अपनी जान भी कुर्बान कर देता है, वो सबसे अफजल है। या वो जान कुर्बान नहीं भी करता, अपनी जान जोखों में डालता है, मुश्किल में डालता है, अपनी जान के साथ जिहाद करता है, अपना माल भी उसमें खर्च करता है। काला सुम्मा मन, फरमाया कि अल्लाह के रसूल उसके बाद कौन, दर्जा किसका। काल आपने फरमाया मोमिनुन, वो शख्स वो मोमिन फी शिबिन मिन शियाबी, जो किसी घाटियों में से एक घाटी के अंदर चला जाए, या अबुदुल्लाह रब्बहू, अपने रब अल्लाह की इबादत करे, व यदउ नास मिन शर्रिही, और लोगों को छोड़ दे अपने शर से। घाटी किसे कहते हैं, घाटी कहते हैं पहाड़ों का एक सिलसिला है ना, उसके दरमियान जो नशेबी सा इलाक जगह होती है जिसमें घास फूस आमतौर पर उगता है, चाहे दो पहाड़ियों के दरमियान का इलाका हो, जो गहरा इलाका होता है जिसको वादी कहते हैं, ठीक इसको वादी कहते हैं या पहाड़ी दर्रा भी कहते हैं इसको, या दो एक ही पहाड़ी है लेकिन उसकी दरमियान का एक जगह पे दर्रा सा हो और खाली जगह हो, तो उधर ना दरअसल जब पहाड़ों पे बारिश होती है तो वो पानी जहाँ जमा हो जाता है, पानी जमा होने की वजह से या पानी वहां से गुजरने की वजह से वहाँ आमतौर पर सरसब शादाबी बहुत होती है, तो वहां पे अपनी बकरियां लेकर जो निकल जाता है
मुमिन फी शेबी मिन शिआबी, यानी वो शख्स के जो अपनी बकरियां वगैरह रेवड़ लेकर किसी घाटी के अंदर चला जाता है, या अबुदुल्लाह रब्बहू अपने रब की इबादत करता है, व यदा उन्नासा और लोगों को छोड़ देता है, मिन शर्रिही अपने शर से, यानी लोगों को अपना शर नहीं देता, लोगों को अपने शर से दूर रखता है। याद रखें कि इससे मुराद ऐसा नहीं है कि सारे ही लोग घाटियों के अंदर निकल जाएं, मुराद ये है कि लोगों की मजलिसों से, लोगों के इख्तलात से दूर रहता है, ठीक है, ताकि लोग उसके शर से बचे रहें और वो लोगों के शर से बचा रहे। तो ये बंदा अपने घर के अंदर भी रह के कर सकता है इस तरह, नहीं ज्यादा कलाम ना करे, ज्यादा बातें ना करे, लोगों के हकूक की अदायगी करे, ठीक है। ये बाद लोग जिन पर सूफियत गालिब आ जाती है, इन अहादीसों का गलत इस्तेमाल करते हैं, वो चिल्ले काटते हैं, ये बिल्कुल चिल्ला कशी की तायीद नहीं करती है हदीस। इसका मकसद ये है कि ऐसा मोमिन के जो लोगों के फितनों से दूर होके और लोगों के आजमाइशों और तकालीफ से बचते हुए जो अलग थलग हो जाता है, ये वो वाले मुराद। वरना पहले इलम ने इस पर लिखा है कि ये जो हदीस है ये हर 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 शख्स के लिए नहीं है, बल्कि उस शख्स के लिए है कि जिसको खतरा लाहिक हो कि मैं अगर लोगों के दरमियान रहूंगा या लोगों के जमकटे के अंदर रहूंगा तो मैं दूसरों को नुकसान पहुंचा सकता हूँ, तो उस नुकसान अपने आप को उस गुनाह से बचाने के लिए बंदा थोड़ा अलग हो जाए, तो इसको कहते हैं मोमिन फीशे भी मेरा शहा भी, लोगों को अपने शर से बचाने के लिए और अपने रब की सही मानों में इबादत करने के लिए वो ऐसा करता है। वरना बाज लोगों के हक के अंदर इख्तलात यानी लोगों के साथ मिलजुल के रहना ये अफजल है, हदीस आती है ना सही मुस्लिम के अंदर ही, के वो मोमिन के जो लोगों के साथ मिल के रहता है और उनकी आजमाइशों पर सब्र करता है, खैरु मिनल मोमिन अल्लज़ी ला युखालितु अन्नास वला यसबिरु वला अज़ाहुम, उस मोमिन से बेहतर है कि जो लोगों के साथ मिलजुल के नहीं रहता और उनकी आजमाइशों पर सब्र नहीं करता, ठीक है। तो ये बाज लोगों के हक में ये है कि वो, या बाज अहले इलम ने कहा कि ये उस दौर के साथ खास है कि जब फितने इतने ज्यादा हो जाए कि बंदे को खतरा हो कि अगर मैं इन लोगों के साथ रहूंगा तो मैं फितनों का शिकार हो जाऊंगा, तो वो बंदा अपना दीन बचाने के लिए वो घाटियों की तरफ चला जाता है, तो ये वो वाला मोमिन मुराद, ठीक है। किसी का कुछ सवाल है तो कर सकते हैं। मोमिन उन फीशे भी मिन शआबी, एक वो मोमिन अफजल है कि जो घाटियों में से किसी घाटी के अंदर रहता है, या अबुदुल्लाह रब्बहू अपने रब की इबादत करता है, वयदाउन्नासा मिन शर्रिही और लोगों को छोड़ देता है अपने शर से, यानी लोगों को अपने शर से बचाता हूँ। हदसना अब्दु बिन हुमैद काल अखबरना अब्दुल रजाक काल अखबरना मामर अन जोहरी अन अता इबन यजीद अल्लैसी अन अबी सईद काल काला रजुल, एक शख्स ने कहा अय्युन नासी अफ़ज़लु या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल अजर व सवाब के एतबार से सबसे अफजल कौन है। फकाल रसूल या रसूल अल्लाह काला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए मोमिनुन युजाहिदु बिनफ्सिही व मालिही फी सबीलिल्लाह, एक वो मोमिन के जो अपने जान व माल के साथ अल्लाह की राह में जिहाद करता है। काला सुम्मा मन, उसने कहा उसके अलावा कौन है। काला सुम्मा रजुलुन, फिर वो शख्स है मुतज़िलुन के जो जुदा रहता है, फी शेबी मिन शआबी घाटियों में से किसी एक घाटी में, या अबुदु रब्बहू जो अपने रब की इबादत करता है, वयदा उन्नास मिन शर्रिही और लोगों को अपने शर से महफूज रखता है। क़ाल हद्दसना अब्दुल्लाह इब्न अब्द अलरहमान अद्दारमी क़ाल अखबरना मोहम्मद बिन यूसुफ अनिल औज़ाई अन इब्न शिहाबिन बिहादिल सनद, क़ाल व रजुल फी शिबिन वलम यकुल सुम्मा रजुल ने कहा बल्कि व रजुल कहा है, कि यानी इसका मतलब यह है कि सुम्मा तो होता है ना तराकी के लिए, कि उसका दर्जा कम है, मोमिनुन युजाहिदु बिनफ्सी व माली फी सबीलिल्लाह सुम्मा रजुलुन फी शेबिन, लेकिन कहते हैं कि यहाँ जो है वह रजुलुन फी शेबिन, के उन दोनों का दर्जा बराबर है, कि मोमिनुन मुजाहिदुन और वह रजुलुन या मोमिनुन फी शेबिन, ये दोनों बराबर दर्जा रखते हैं, यानी
इनके जहर अल्फाज ये वलम यकुल सुम्मा राजुल, उन्होंने सुम्मा का लफ्ज नहीं बोला, फर्क समझ आ गया जी। حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال حدثنا عبد العزيز بن ابي حازم عن ابيه عن بعجة عن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال من خير معاش الناس لهم رجل ممسك إنان فرسه في سبيل الله، کہ لوگوں میں سے بہترین، من خیر معاش الناس، لوگوں میں سے بہترین شخص کی زندگی، لوگوں میں سے بہترین زندگی اس شخص کی ہے، رجل اس شخص کی ہے، ممسکن انان فرسہ فی سبیل اللہ، جو تھام لے اپنے گھوڑے کی لگام اللہ کی راہ میں، یعنی جہاد کے لیے نکل جائے۔ لوگوں میں سے بہترین معاش کے اعتبار سے، زندگی کے اعتبار سے وہ شخص ہے جو ممسکن انان فرسہ، جو اپنے گھوڑے کی لگام باگ پکڑ لے، فی سبیل اللہ کی راہ میں، یتیر والا متنی ہی، اور وہ یتیرو اور وہ لڑے اڑے، علا متنی ہی اس کے پیٹ پر بیٹھ کر، یتیرو علا متنی ہی وہ اڑے، مطلب یہ کہ اچھل اچھل کے جائے وہ، یعنی جہاد کے اندر جب میدان کارزار ہو تو وہ اچھل اچھل کے جائے اور اڑ اڑ کے جائے، جلدی جائے، یسیرو یتیرو علا متنی ہی، اپنے گھوڑے کی پیٹھ پر وہ اڑ اڑ کے جائے، کلما سامیہ، جب بھی وہ سنتا ہے، ہی آتن او فض آتن، جب بھی وہ سنتا ہے کوئی دشمن کی آواز، ہی آتن دشمن کی آواز، فض آتن اور گھبراہٹ، کوئی پریشانی، پریشان کن آواز، کوئی للکار، جب بھی وہ سنتا ہے تو اڑ کے اس کے پاس جائے، یعنی جس طرح جس کی تعبیر ہے مقبل غیر مدبر، آگے مقابلہ سامنا کرے جا، اور اوفزاتن تارا علیہ کلما سامیہ حیاتن، جب بھی وہ دشمن کی پکار سنتا ہے، دشمن کی آواز سنتا ہے، اوفزاتن یا کوئی گھبراہٹ کی آواز سنتا ہے، کہیں خوف محسوس اس کو ہوتا ہے کہ یا اس طرف مسلمانوں کی کمزوری ہے، تو تارا علیہ فوراً اس پر چڑھ دوڑتا ہے، اس طرف لپک اٹھتا ہے، جیسے کہتے ہیں نا اڑ کر پہنچ جاتا ہے وہاں، یبتغی القتل والموت مغانہ، اور وہ قتل اور موت کو اس کے محل میں تلاش کرتا ہے، یبتغی وہ تلاش کرتا ہے، القتل شہادت کو، والموت اور موت کو، اب یہ دیکھیں موت کا لفظ اس پر آ گیا ہے، مغانہ اس کی گمان والی جگہ پر، کہ جہاں پہ اس کو محسوس ہونا کہ یہاں مجھے شہادت مل سکتی ہے، یعنی وہ اس قدر مخلص ہوتا ہے شہادت کا رتبہ حاصل کرنے میں کہ وہ یہ نہیں ہے کہ جہاں وہ اپنے آپ کو سیکیور فیل کرے وہاں جاتا ہے، وہاں پہ پہنچتا ہے جہاں گھبراہٹ ہوتی ہے، اس کو پتہ ہے کہ یہاں مجھے شہید کر دیا جائے گا، تو وہ ایسی جگہ پہ تلاش کرتا ہے، یعنی نڈر ہو کر بہادر بن کے لڑتا ہے کہ یا تو ان کی خیر نہیں یا پھر میں شہید کر دیا جاؤں گا، جب تک القتل والموت مغانہ، وہ قتل اور موت کو، شہادت اور موت کو اپنے اس کی گمان والی جگہ پر تلاش کرتا ہے، تو وہ شخص جو ہے نا وہ سب سے بہترین ہے، او رجل، یا وہ شخص بہتر ہے، فی غنیم فی غنیمت، او رجل، یا وہ شخص فی غنیمت، جو اپنے بکریوں کے اندر ہے، بکریوں کے چھوٹے موٹے ریوڑ کے اندر، غنیمت بھی چھوٹے سی بکریوں کے ریوڑ، یہ تصغیر ہے نا، غنیمت چھوٹا سا ریوڑ بکریوں کا، فی رأسی شغفت فی ہادی من ہادی شغفی، فی رأسی شغفت من ہادی شغفی، پہاڑی کی چوٹیوں میں سے کسی چوٹی کے، کہ پہاڑ کی چوٹیوں میں سے، فی رأسی چوٹی شغفت، پہاڑ کی چوٹیوں میں سے کسی چوٹی کے اوپر وہ بکریاں لے کر چڑھے، او بطنی باد من ہادی الاودیتی، یا ان وادیوں میں سے کسی وادی کے بیچ میں، بطنی بیچ میں اندر، بادن وادی من ہادی الاودیتی، ان وادیوں میں سے، یعنی ان گھاٹیوں میں سے کسی گھاٹی کے اندر چڑھ جائے، یا پھر اپنی بکریاں لے کر کسی چوٹی پر چلے جائے، یقیم الصلاۃ، اور وہ نماز قائم کرتا ہے، ویؤتی الزکاۃ، اور اپنے بکریوں کی زکوٰۃ بھی دیتا ہے،
वयाबुद रब्बहु, अपने रब की इबादत करता है, हत्ता यातियहुल यकीन, हत्ता कि उस पर यकीन पहुंचे, यानी यकीन से मुराद यहाँ मौत, वहीं इबादत करता रहता है, लोगों से अलग थलग रहता है, और कहाँ कि उस पर यकीन यानी मौत आ जाए। लैसा मिनन्नासी इल्ला फी खैरिन, लैसा मिनन्नासी नहीं है वो लोगों में से, इल्ला फी खैरिन मगर खैर में ही, यानी वो लोगों के साथ खैर वाला मामला ही करता है, लोगों को उससे कोई शर की ना खतरा है ना उससे कुछ शर लाहक होता है। लैसा लहू, लैसा मिनन्नासी नहीं है लोगों में से कुछ भी, इल्ला फी खैरिन मगर वो खैर में, लोगों के साथ वो खैर वाला मामला ही करता है, लोगों को उससे कोई खतरा, कोई उससे शर, कोई उससे तंगी, कोई तकलीफ नहीं होती। तो ये दो शख्स जिस तरह के पिछली हदीस के अंदर आए। हद्दसना हु खुतैबतु बिन सईद अन अब्दुल अजीज इब्न अबी हाजिम व याकूब यानी इब्न अब्द रहमान अल कारीजी किलाहुमा, ये याद रखें कि ये अल कारीजी जो है ना, अल कारीजी किलाहुमा अन अबी हाजिम, ये दोनों यकूब और अब्दुल अजीज बिहादर इस्नादी मिसलहु, वकाला अन बाजत अबनी अब्दुल्लाह इब्न बद्र वकाला फी शेब मिन हादी शिआब, ये लफ्ज इन्होंने बोले हैं, शेब का लफ्ज बोला है, वादिन की जगह पे शेबत, फी शोबत मिन शिआब मतलब एक ही, मिन हादी शेब खिलाफ रिवायत यहिया, यहिया की रिवायत के बरखिलाफ। حدثنا هو ابو بكر بن ابي شيبه وزهير بن حرب وابو كريب قالوا حدثنا وكيع عن اسامه بن زيد عن باجه بن عبد الله الجهزمي جهني عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعنى حديث ابي حازم عن باجه وقال في شيب من الشياب، उन्होंने في شيب من الشياب कहा है, شيب من هذه الشياب نہیں کہا یا شوبت نہیں کہا۔ باب بيان الرجلين، उन दो शख्सों का बयान, दो बंदों का बयान, यक्तुलु अहदुहुम अलआखरा, के जिन में से एक ने दूसरे को कत्ल कर दिया हो, और यदखुलानिल जन्नत, और दोनों जन्नत में भी दाखिल हो जाए। दो बंदों का बयान के जिनमें से एक ने दूसरे को बयान जिनमें से एक ने दूसरे को कत्ल कर दिया लेकिन फिर भी दोनों जन्नत में था, वो किस करे? एक शख्स ने जो हालते कुफर में था, उसने किसी मुसलमान को कत्ल कर दिया, जब लड़ाई हुई किसी मुसलमान को शहीद कर दिया, अब वो मुसलमान तो गया जन्नत में, अब वो दूसरा शख्स जिसने कत्ल किया था, जो कातिल काफिर था, उसको अल्लाह ताला ने इस्लाम की तौफीक दे दी और वो मुसलमान हो गया, मुसलमान होने के बाद फिर उसको भी शहीद कर दिया गया किसी और के हाथों, वो शहीद हो गया, तो दोनों जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। तो चूंकि इस्लाम लाने के बाद पिछले सारे गुनाह कुल्ला और कुल इबाद दोनों माफ हो जाते हैं, इस वजह से वो कातिल काफिर जब मुसलमान हुआ तो वो मुसलमान होने के बाद जिहाद में वो भी शहीद कर दिया गया, तो दोनों फिर कातिल और मकतूल दोनों ही जन्नत में चले गए। समझ आ गई जी इसकी? हदसना मुहम्मद बिन अबी उमर अल मक्की قال حدثنا سفيان عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يضحك الله الى رجلين، اللہ تعالیٰ ہنستا ہے دو آدمیوں پر، يضحك الله الى رجلين، اللہ تعالیٰ دو آدمیوں کی طرف دیکھ کر ہنستا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کا جو صفت ذحک ہے نا، ہنسنا یا تعجب کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت اللہ کی فعلی صفت ہے، صفت تعجب، صفت تعجب اور صفت ذحک اللہ کی فعلی صفات ہیں، کما یلیق بجلالہ، یہ ہمارے ذہن یا ہمارے تعجب کی طرح نہیں ہے اور ہم اس کی کیفیت نہیں بیان کر سکتے۔ اہل سنت کا جس طرح موقف ہے کہ اللہ کے لیے صفت ذہن ثابت ہے، اور کما یلیق بجلالی ہی وشانی ہی، اس کی نہ کیفیت بیان کی جائے گی نہ اس کی مزید تفصیل بیان کی جائے گی، بس اللہ تعالیٰ کی، نہ اس کی تعویل اور تحریف کی جائے گی۔ ٹھیک ہے، اللہ کا ذہن ہے، اللہ ہنستا ہے، اللہ تعالیٰ ہنستا ہے، کیسے ہنستا ہے اس کی کیفیت ہمیں معلوم نہیں ہے۔ اب اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ اللہ کے لیے ہنسنا اگر ثابت کریں گے تو اس سے بندوں کے ساتھ مشابہت لازم آتی ہے، تو لہٰذا اللہ تعالیٰ کے لیے ہم یہ نہیں کر سکتے، تو وہ پھر اس ذیب کا مطلب کیا کرتے ہیں؟ کہتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے، یہ صفت رضا اللہ کی، اللہ کی ایک صفت ہے،
अल्लाह राजी भी होता है लेकिन अल्लाह जहक भी फरमाता है, अल्लाह ताला हंसता भी है। कैसे हंसता है? हम जो कह रहे हैं कि अल्लाह का हंसना मखलूक के हंसने की तरह नहीं है, जिस तरह अल्लाह की जात मखलूक की जात की तरह नहीं है, इसी तरह अल्लाह ताला की सिफात भी मखलूक की सिफात की तरह नहीं है। अल्लाह ताला के लिए वो तमाम सिफात साबित की जाएंगी जो सिफात अल्लाह ने अपने कुरान के अंदर और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने फरमान सही हदीस के अंदर बयान कर दी हैं। उन सिफात को हम अल्लाह के लिए साबित करेंगे, जिस तरह के वो आई हैं उसी तरह उनको साबित करेंगे। उनकी अपनी तरफ से तफसीर, तावील, तहरीफ, तशबीह, तमसील हम उसको जिक्र नहीं करेंगे। यज़हकुल्लाहु इला रजुलैनि, अल्लाह ताला दो शख्सों की तरफ देखकर हंसता है, उस पर हंसता है, ठीक है। वो दो शख्स यक्तुलु अहदुहुमल आखरा, उनमें से एक दूसरे को कत्ल कर देता है, लेकिन किलाहुमा यदखुलुल जन्नत, लेकिन दोनों ही जन्नत में दाखिल हो जाते हैं। वकालू सहबा ने अर्ज किया, कैफ या रसूल अल्लाह के रसूल, वो दोनों जन्नत में कैसे, दोनों ही एक कातिल और मकतूल दोनों जन्नत में कैसे। काला फरमाया, युकातिलु हादा फी सबीलिल्लाहि अज़्ज़ा व जल्ला, इनमें से एक ये वाला शख्स यानी जो पहले शहीद हुआ है, पहले जो जो मकतूल है, युकातिलु हादा, इनमें से जो एक है वो किताल करता है फी सबीलिल्लाहि अल्लाह के राह में, अज़्ज़ा व जल्ला के राह में, फयुस्तशहादु, तो उसको शहीद कर दिया जाता है। यानी एक शख्स जिसको शहीद कर दिया जाता है, जो मकतूल होता है, गहरा उसको कत्ल करने वाला भी दूसरा शख्स था ना, उसको शहीद कर दिया जाता है। सुम्मा यतूबुल्लाहु अलल कातिल, फिर अल्लाह ताला कातिल की तौबा कबूल करता है। यतूबुल्लाहु, फिर अल्लाह ताला रुजू फरमाता है कातिल पर, यानी जिसने कत्ल किया होता है उसको जन्नत में पहुंचाया होता है उसको, उस पर फिर अल्लाह भी करम फरमाता है, अल्लाह उसकी तौबा कबूल फरमाता है। फयुस्लिमु, तो वो इस्लाम ले आता है, वो इस्लाम कबूल कर लेता है। फयुकातिलु फी सबीलिल्लाह, अब वो भी अल्लाह की राह में किताल करता है। फयुस्तशहादु, और उसको भी शहीद कर दिया जाता है। तो इस एतबार से कातिल और मकतूल दोनों जन्नत में, अल्लाह तआला हंसता है भी, देखो ये दो शख्स हैं, अब एक ने दूसरे को कत्ल किया लेकिन जन्नत में दोनों चलेंगे। अब इसका ये मतलब है कि अल्लाह ताला कभी कभार अल्लाह ताला कुल इबाद भी माफ कर देते हैं। वो माफ किस तरह करता है? अल्लाह ताला अपने जिसकी हक तलफी हुई है ना, अब देखे ना वाजे तौर पर इतनी बड़ी हक तलफी हुई है एक शख्स की कि उसको कत्ल कर दिया गया है, लेकिन अल्लाह ताला उस कत्ल होने वाले को दर्जा ही इतना बड़ा दे देगा। अल्लाह ताला कहेगा तो तेरे साथ जो जुल्म हुआ है इस वजह से तेरे अल्लाह ने दर्जे इतने बुलंद कर दिए, तेरे गुनाह माफ कर दिए। वो चाहेगा अल्लाह मुझे और क्या चाहिए, मैंने किसी को फाई लगा के क्या करना है, मुझे जो चाहिए वो मुझे मिल गया है, अब मेरे लिए इससे बेहतर कुछ नहीं था। अब जिसने कत्ल किया है उसकी कुछ नेकियां ऐसी हैं, तो अल्लाह ताला ने सबसे बड़ी नेकी को इस्लाम लाया और फिर शहीद हो गया है, तो अल्लाह ताला उसके उस कुल इबाद के मुतलका जो गुनाह थे उसको भी अल्लाह ताला माफ करके उसको जन्नत का टिकट दे देगा। ये आप जहन में रखें कि अल्लाह ताला आमतौर पर ये जो मशहूर है कि कुल इबाद कभी भी माफ नहीं होंगे, तो ये रद्द है उन लोगों का कि जो कहते हैं कुल इबाद बिल्कुल भी माफ नहीं होंगे। कुल इबाद के बारे में अल्लाह ताला माफ नहीं करेगा, लेकिन अल्लाह ताला कुछ सबब जरूर लगा देगा बाद लोगों के बारे में। असल कायदा यही है कि कुल इबाद माफ नहीं होते, लेकिन अल्लाह ताला कभी माफ भी कर देता है, उसके लिए अल्लाह ताला जो है, अब ये माफी जो होती है ना, कुल इबाद की माफी जो होती है ये जुल्म के साथ नहीं होगी, ये हक तलफी जिसकी हुई है उसको अल्लाह ताला राजी ना करे, अल्लाह ताला राजी करके हक तलफी जिसकी हुई है उसको राजी करके जिसने हक तलफी की है कभी कभार अल्लाह ताला उसको माफ करवा देता है, ये अल्लाह की मर्जी है। लेकिन अल्लाह ताला जुल्म के साथ ऐसा नहीं करेगा, अल्लाह ताला अदल करते हुए, करम करते हुए सारा कुछ ऐसा करेगा। उसकी समझ आ गई जी? काला वहद सना अबू बकर इब्न अबी शैबा व जुहैर इब्न हर बिन व अबू कुरैब बिन कालू हद सना वकीउन अन सुफियान अन अबी जिनादी बिहाज अल इसनादी मिसलहू, قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن حمام بن منبه قال هذا ما حدثنا ابو هريره، ये वो रिवायतें हैं जो मुझे अबू हुरैरा ने बयान की हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। फजाकर अहादीस अमीन है, उन्होंने इनमें से कुछ अहादीस जिक्र की। وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، उनमें से एक हदीस ये भी थी कि قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يضحك الله لرجلين، अल्लाह ताला दो शख्सों पर के बारे में की वजह से हंसता है।
यकतुलु अहदुहुम अलआखरा, उनमें से एक दूसरे को कत्ल कर देता है, किलाहुम यदखुलुल जन्नता, दोनों ही जन्नत में दाखिल हो जाते हैं। कालू कैफ या रसूल अल्लाह, काला यक्तुलु हाजा, ये शख्स कत्ल कर दिया जाता है, फयालिजुल जन्नत, और जन्नत में दाखिल हो जाता है। यक्तुलु हाजा, एक शख्स उसमें से शहीद कर दिया जाता है, फयालिजुल जन्नत, और जन्नत में वो दाखिल हो जाता है। सुम्मा यतूबुल्लाहु अलल आखरी, फिर दूसरे शख्स पर अल्लाह ताला तौबा करता है, यानी अल्लाह ताला उसकी तौबा कबूल करता है या उस पर रजू करता है, अल्लाह उस पर नजरे करम करता है, फैया दी ही, और अल्लाह ताला उसको हिदायत देता है, इस्लामी इस्लाम की। सुम्मा युजाहिदु, फिर वो जिहाद करता है, फी सबीलिल्लाह, राह खुदा में, फयुस्तशहादु, और उसको शहीद कर दिया जाता है, वो भी जन्नत में दाखिल हो जाता है। बाबुन, मन कातला काफिरन, जिसने किसी काफिर को कत्ल किया, तुम असलम, ये असलमा लफ्ज नहीं है, असल में यह है सुम्मा सद्दा, सुम्मा असलमा की जगह पे सुम्मा सद्दा, यानी जिसने किसी काफिर को कत्ल किया, सुम्मा सद्दा, फिर राह रास्त पर कायम रहा। सुम्मा सद्दा, फिर राह रास्त पर कायम रहा, उसका बयान मतलब ये है कि एक शख्स तो किसी काफिर को कत्ल करता है मैदान कारजार के अंदर, काफिर को कत्ल कर दिया, फिर इस्लाम पर कायम रहा, हत्ता कि या उसको शहीद कर दिया गया या फिर वो अपनी तभी मौत फोत हुआ, तो अल्लाह ताला काफिर को और उस कत्ल करने वाले मुसलमान को कभी भी जहन्नम में जमा नहीं करेगा, कि उसको आर दिलाए कि भी देखो तुमने मुझे कत्ल करके क्या मार का मार लिया, तुम भी तो मेरे साथ यहाँ जहन्नम में, अल्लाह ताला उनको जमा नहीं कर। अगर वो जहन्नम में कभी दाखिल भी कर दिया जाए अपने गुनाहों की वजह से, तब भी अल्लाह ताला दोनों को आपस में मिलने नहीं देगा कि वो एक दूसरे को आर दिलाएं। ठीक है, अगर काफिर को किसी ने कत्ल किया फिर वो अपने हक पर कायम रहा यानी मुर्तद नहीं हुआ, तो फिर अल्लाह ताला दोनों को या तो जहन्नम में, एक जहन्नम में तो गया ही गया है ना काफिर, असले जहन्नम हुआ ही हुआ है, अल्लाह मुसलमान को फिर जहन्नम में दाखिल नहीं करेगा। अगर दाखिल हो भी गया अपने गुनाहों की वजह से, अपने गुनाहों की वजह से एक वक्त के लिए जहन्नम में दाखिल भी हो गया, तब भी अल्लाह ताला दोनों की आपस में मुलाकात नहीं होने देगा, ये ज़हन में रख। ठीक है, इसलिए नहीं मुलाकात होने देगा कि कहीं वो काफिर उसको आर ना दिलाए और उसको तकलीफ ना हो भी, मैं तो इसको कत्ल के लाए कलिमतुल्लाह के लिए मैंने इसको कत्ल किया था और ये मुझे अब आर दिला, अल्लाह ताला उसको आर नहीं दिलाने देगा। ठीक है, अव्वल तो अल्लाह ताला मुसलमान को जो हक पर कायम रहा उसको दोबारा उसकी वजह से सॉरी काफिर के साथ अल्लाह ताला जहन्नम में जाने नहीं देगा, नहीं उसको जन्नत में ही दाखिल कर देगा, लेकिन अगर चला भी गया तब भी अल्लाह ताला उसको मुलाकात नहीं होने देगा उसकी काफिर के साथ, तो काफिर को और दर्जे में रखेगा, मुसलमान को और दर्जे में रखेगा, ताकि उसकी सफाई हो जाए। बात समझ आ गई जी। हदसना यही इब्न अय्यूब व कुतैबत व अली इब्न हुजरिन कालू, हदसना इस्माइलू या यानूना, यानी उनकी मुराद यानूना, यानी जिस तरह होता है ना यानी बना जाफर, यानूना मतलब तीनों की मुराद है, यहिया बिन अय्यूब, कुतैबा बिन सईद और अली बिन हुजर की मुराद क्या है, यानूना वो इस्माइल से उनकी मुराद है इब्न जाफर, इस्माइल बिन जाफर। अनिल अलाई अन अबी अन अबी हुरैरा अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा ला यजतमयु काफिरुन व कातिलुहु फिर नारी अबदा, नहीं जमा होंगे काफिर और उसका कत्ल करने वाला, काफिर को कत्ल करने वाला मुसलमान नहीं जमा होंगे फिर नारी अबदा, आग में कभी भी। ये जमा होने की मैंने कैफियत बयान कर दी कि या तो मुसलमान जहन्नम में जाएगा ही नहीं, मुसलमान जो कातिल है वो काफिर और फूल के साथ जहन्नम में जाएगा ही नहीं, या इसका माना है
अगर चला भी गया तो अल्लाह ताला वहां मुलाकात नहीं होने देगा। हदसना अब्दुल्ला इब्न औन अल-हिलाली قال حدثنا ابو اسحاق الفزاري ابراهيم بن محمد عن سهيل بن ابي صالح عن ابي عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يجتمعان في النار اجتماعا يضر احدهما الاخر, کہ نہیں دونوں جمع ہوں گے آگ میں اجتماع اس طرح جمع ہونا کہ یضر احدهما, کہ ان میں سے ایک نقصان پہنچائے الاخر دوسرے کو, ٹھیک ہے؟ دو شخص آگ میں جمع نہیں ہوں گے کہ اس طرح جمع نہیں ہوں گے کہ وہ دونوں ایک دوسرے کو نقصان پہنچائیں. مطلب نقصان سے مراد یہاں, نقصان سے مراد یہاں ہے آر دلانا, کہ ایک دوسرے کو پریشانی کا باعث بنے یا ایک دوسرے کے اوپر حملہ کر دیں, اس طرح اللہ جمع نہیں ہونے دے. قیلا پوچھا گیا کہ من ہم یا رسول اللہ, کون اللہ کے رسول دو جو جمع ہو جائیں جہنم میں جمع نہیں ہوں گے؟ قال مؤمن, وہ مومن, قتل کافرن, جس نے کافر کو قتل کیا, ثم سدد, پھر وہ صحیح رستے پر جاری رہا, یعنی صحیح رہا اور اس نے یعنی صحیح راستہ اس نے اختیار کیا رکھا, وہ مرتد نہ ہوا, اسلام کو چھوڑا نہیں یا گناہگار نہ ہوا بڑا, ٹھیک ہے, تسدید اختیار کی اس نے, یعنی روی کے ساتھ چلتا رہا, صحیح رستے پر چلتا رہا, وہ مومن اور کافر جمع نہیں ہوں گے کہ ان میں سے ایک دوسرے کو نقصان پہنچائے, کو آر دلائے, ٹھیک ہے جی, واضح ہے؟ باب فضل الصدقة فی سبیل اللہ و تضعیفہا, اللہ کی راہ میں صدقہ کی فضیلت اور اس میں اضافہ, و تضعیفہا اور اس میں کئی گنا اضافہ, 7 گنا تک اضافہ, اس میں 700 گنا تک. سوری, حدثنا اسحاق بن ابراهيم الحنظلي قال اخبرنا جرير بن الاعمش عن ابي عمرو الشيباني عن ابي مسعود الانصاري قال جاء رجل بناقه مختومه, ایک شخص ایک اونٹنی لے کر آیا, مختومت, جس میں نکیل ڈلی ہوئی, نکیل والی, نکیل ڈلی ہوئی یعنی جو مطیع و فرما بردار ہوتی ہے, کہ جس میں نکیل ڈلی ہوتی ہے اور جس کو لے جانا مہار ڈلی ہوئی جس کو کہتے ہیں, مہار ڈالی ہوئی اونٹنی لے کر آیا ایک شخص. فقال, اس نے کہا, حاضی فی سبیل اللہ کے ربی, یہ اللہ کی راہ کے لیے وقف ہے, ٹھیک ہے, یہ راہ خدا کے لیے وقف ہے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لک بہا یوم القیامت 700 ناقۃ, ہمارے لیے قیامت کے دن 700 اونٹنیاں ہوں گی, 700 اونٹنیاں ہوں گی, کلوہا مختومت, ہر ایک میں نکیل ڈلی ہوئی ہو, فرما بردار اونٹنیاں ہوں گی. اب یہ حقیقتاً بھی ہو سکتی ہیں اور یہ اس سے مراد 700 اونٹنیوں کا اجر یہ بھی ہو سکتا ہے. حقیقت پر اس کو معمول کرنا جب تک متعذر نہ ہو تب تک اس کو حقیقت پر معمول کیا جا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کی خدمت کے لیے جنت کے اندر 700 اونٹنیاں اس کو دے دے گا, جس پر چاہے گا وہ سوار ہوگا, جس پر چاہے گا وہ سوار نہ ہو, اس کی مرضی ہے. تو 700 اونٹنیاں ایک اونٹنی کے بدلے کے اندر اللہ تعالیٰ اس کو دے دے گا. حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ تھا قال حدثنا ابو اسامه عن زائد تها وحدثني بشر بن خالد قال حدثنا محمد بن يعين بن جعفر قال حدثنا شعبه كلاهما عن الاعمش بهذا الاسناد. باب فضل اعانه الغازي في سبيل الله بمركوب وغيره وخلافته في اهله خير. آگے پڑھیں جی, بس کریں. یہ آگے پڑھنا چاہیے کہ نہیں؟
आपकी खामोशी को हाँ समझा जाए या ना समझा जाए। मेरा ख्याल मेरा ठीक है, बारकल्लाह फीकुम, सुभानकल्लाहुम्मा वबिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।